human pain was the soul's pleasure here. Here, all experience was a single प्रोफेसर विश्वनाथ रॉय जी, सर्वश्रीमान गदाधर प्रसाद, अपूर्व अनुष्ठान समस्त उद्योक्ता वर्ग एवं मोर अनुसंधानी भाई और भौनी माने, प्रथमे मोर प्राय 25 ବର୍ଷର ସଞ୍ଚିତ ନମସ୍କାର ଆପଣଙ୍କୁ ଜଣାଉଛି। ବୋଧେ 25 ବର୍ଷ ତଳେ ଆସିଥିଲି ଏ ସମାବେଶକୁ। ବର୍ଷ ପରେ ବର୍ଷ ମୁଁ ସମ୍ବାଦ ପାଏ ଆପଣମାନେ ଏଠି ସମବେତ ହେଉଛନ୍ତି। କେତେ ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ ବିଷୟ ଅବତାରଣା ହେଉଛି, ତା ଉପରେ ଆଲୋଚନା ହେଉଛି, ମୁଁ ଆସିପାରେ ନାହିଁ, କିନ୍ତୁ ମନେ ମନେ ସବୁବେଳେ ଶ୍ରଦ୍ଧା ଜ୍ଞାପନ କରିଥାଏ। ବୟସ ଏବଂ ଶାରୀରିକ ଅବସ୍ଥା ଦୃଷ୍ଟିରୁ ମୋତେ ବସିକି ଆଜି କହିବାକୁ ପଡ଼ୁଛି, ଆପଣମାନେ ମାର୍ଜନା କରିବେ। ବାସ୍ତବିକ ମୁଁ ଭାବୁଥିଲି କେଉଁ ବିଷୟରେ କହିବି, କାରଣ ଏତେ ବର୍ଷ ଧରି ଶ୍ରୀ ଅରବିନ୍ଦଙ୍କ ସମ୍ପର୍କରେ ଆପଣମାନେ ଆଲୋଚନା କରିଛନ୍ତି,
ପୃଥିବୀର ଆଧ୍ୟାତ୍ମିକତାର ଇତିହାସରେ କିମ୍ବା ସାମାଜିକ ଇତିହାସରେ ରାଜନୈତିକ ଇତିହାସରେ ସାହିତ୍ୟର ଇତିହାସରେ ଏଭଳି କୌଣସି ବିଷୟ କିମ୍ବା ସମସ୍ୟା ନାହିଁ ଯାହା ଉପରେ ଶ୍ରୀ ଅରବିନ୍ଦ ଆଲୋକପାତ କରିନାହାନ୍ତି। ସାରା ପୃଥିବୀର ସାହିତ୍ୟରେ ଏତେ ବଡ଼ ପ୍ରଜ୍ଞାର ଆଧାର ସମ୍ଭବପର ହୋଇନଥିଲେ ଏବଂ ଆମର ସମସ୍ତ ଭାବନାର ଅନ୍ତର୍ଭୁକ୍ତ ବିଷୟ ଉପରେ ଏତେ ପ୍ରଗାଢ଼ ବିଶ୍ଳେଷଣ ସୂଚକ ରଚନା ଆଉ କେହି ଲେଖିବାର ଜଣାନାହିଁ ଏବଂ ଆପଣମାନେ ସେଇ ମହତ୍ତମ ପ୍ରତିଭାଙ୍କର କୃତି ସମ୍ପର୍କରେ ବର୍ଷ ପରେ ବର୍ଷ ଆଲୋଚନା କରିସାରିଛନ୍ତି। ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ କ'ଣ କହିପାରେ, ତେବେ ଶେଷକୁ ମୁଁ ମନେ କଲି ଯଦିଓ ମୁଁ ବିଶେଷ ଓଡ଼ିଶା ଆସିପାରେ ନାହିଁ କିନ୍ତୁ ବହୁ ଚିଠିପତ୍ର ପାଏ, ମୁଁ ଏତେ ଚିଠିପତ୍ର ପାଏ ଯେ ଅନେକ ସମୟରେ ମୋତେ ବଡ଼ ଗ୍ଲାନି ବମାଇ ଦେଇକି ବସିଲେ ମୋତେ ସବୁ ଚିଠି ଉତ୍ତର ଦେଇପାରନ୍ତି ନାହିଁ। କିନ୍ତୁ ମୁଁ ଦେଖିଲି ଏଠିକି ଆସିବା ପୂର୍ବରୁ ସମସାମୟିକ ଯେତେ ସବୁ ପତ୍ର ମୁଁ ପାଇଛି ତା ଭିତରେ କେଉଁ ସବୁ ମୁଖ୍ୟ ପ୍ରସଙ୍ଗ ସମ୍ପର୍କରେ ପ୍ରଶ୍ନ ରହିଛି, କେଉଁ ସବୁ ପ୍ରଶ୍ନ ସଚରାଚର ଯେଉଁମାନେ ଆପଣଙ୍କୁ ମାନଙ୍କ ଭଳି ଚିନ୍ତାଶୀଳ ବ୍ୟକ୍ତି, ଚିନ୍ତାଶୀଳ ବ୍ୟକ୍ତି ନହେଲେ ଏହି ସମାବେଶକୁ ଆପଣ ଆସନ୍ତେ ନାହିଁ। ଚିନ୍ତାଶୀଳ ବ୍ୟକ୍ତିମାନଙ୍କୁ ମଧ୍ୟ ପୀଡ଼ିତ କରିଛି ଯେଉଁ ସବୁ ସମସ୍ୟା, ମୁଁ ତା'ର ଗୋଟେ ହିସାବ ରହୁଥିଲି ଏବଂ ଖୁବ୍ ସଂକ୍ଷେପରେ ସରଳ ଭାବରେ ମୁଁ ଚେଷ୍ଟା କରିବି ପ୍ରଶ୍ନର ଉଲ୍ଲେଖ ନ କରିକି ମୋର ବକ୍ତବ୍ୟ ଭିତରେ ସେହି ସବୁ ଉତ୍ତର ପରିବେଷଣ କରିବା ପାଇଁ, ଯଦିଓ ଶତାଂଶ ମାତ୍ର ସମ୍ଭବପର ହୋଇପାରିବ। ଆମେ ଆଜି ତିନୋଟି ଘଟଣାର ଆହ୍ୱାନରେ ଏଠି ଉପସ୍ଥିତ ହୋଇଛୁ। ତିନୋଟି ଆହ୍ୱାନ, ମଧୁର ଆହ୍ୱାନ। ଗୋଟିଏ ହେଉଛି ଯେଉଁ ବାର୍ଷିକ ସମ୍ମିଳନୀ ବର୍ଷ ପରେ ବର୍ଷ ଆପଣମାନେ ଏଠି ସଂଗଠନ କରିଛନ୍ତି, ବୋଧେ ଓଡ଼ିଶାରେ ପ୍ରଥମ ଥର ପାଇଁ ଏଭଳି ସୁସଂଗଠିତ ବାର୍ଷିକ ଶ୍ରୀ ଅରବିନ୍ଦ ଅନୁରାଗୀମାନଙ୍କର ସମାବେଶ ସମ୍ଭବପର ହୋଇଥିଲା। ସମ୍ପ୍ରତି ମୁଁ ଦେଖୁଛି ଉତ୍ତର ଭାରତର ବିଭିନ୍ନ ରାଜ୍ୟରେ ସେମାନେ ମଧ୍ୟ ଏହାର ପ୍ରଭାବରେ ସମାବିଷ୍ଟ ହେଉଛନ୍ତି, କିନ୍ତୁ ଇଏ ମଧ୍ୟ ପ୍ରଥମ ରାଜ୍ୟ ଯେଉଁଠି ଏଭଳି ସୁସଂଗଠିତ ଏବଂ ସୁମାନସିକ ଭାବରେ ପରିପକ୍ୱ ସମ୍ମିଳନୀ ସମ୍ଭବପର ହୋଇଛି। ବର୍ଷ ପରେ ବର୍ଷ ଆପଣମାନେ, ମୁଁ ପ୍ରସାଦ ପଚାରୁଥିଲି ଯେ ଯେଉଁମାନେ ଆସିବେ ଆଜି ତାଙ୍କ ଭିତରେ କେତେ ସଂଖ୍ୟକ ବ୍ୟକ୍ତି ପ୍ରାୟ ପ୍ରତିବର୍ଷ ଆସନ୍ତି, ସେ କହିଲେ ବହୁ ସଂଖ୍ୟକ ବ୍ୟକ୍ତି ଆସନ୍ତି। ଏବଂ ଗୋଟିଏ ଆନନ୍ଦର କଥା ହେଉଛି, ଅନେକ ମୁଁ ଯାହା ଦେଖିପାରୁଛି ବେଶ ଯୁବ ସମ୍ପ୍ରଦାୟର ବହୁ ବ୍ୟକ୍ତି ଏଠି ଉପସ୍ଥିତ ମଧ୍ୟ। ପ୍ରତିବର୍ଷ ଆପଣ ଘରକୁ ଫେରିଯାଆନ୍ତି, କେତେ ଦ୍ୱନ୍ଦ୍ୱ, କେତେ ଦୁଃଖ, କେତେ ଅବସାଦ ପୁଣି ଆପଣଙ୍କୁ ଗ୍ରାସ କରେ। ସଂଗ୍ରାମୟ ଜୀବନ ସଂଘର୍ଷରେ ଆପଣମାନେ ପୁଣି ପରିବ୍ୟାପ୍ତ ରହନ୍ତି। ଅନେକ ସମୟରେ ଅନେକ ଚିନ୍ତା କରି ଦେଖୁଥିବେ ଯେ ମୁଁ ମା ଶ୍ରୀ ଅରବିନ୍ଦଙ୍କର ଆଶ୍ରିତ, ତଥାପି ମୋ ଜୀବନରେ ଏତେ ଦୁଃଖ କାହିଁକି, ଏତେ ସମସ୍ୟା କାହିଁକି। ଏ ପ୍ରଶ୍ନ ସତ୍ତ୍ୱେ ପୁଣି ଯେତେବେଳେ 4 ଏପ୍ରିଲ ଆସିଯାଏ, ଏକ ମହାନ ଦିବସ ଯେଉଁଦିନ ଶ୍ରୀ ଅରବିନ୍ଦ ପ୍ରଥମ ଥର ପଣ୍ଡିଚରେ ପଦାର୍ପଣ କରିଥିଲେ 1910 ମସିହାରେ, ଆଜି ସେହିଦିନ ଆପଣ ସେହିଦିନ ପୁଣି ଏଠି ସମବେତ ହେଉଛନ୍ତି ଏବଂ ତାଙ୍କ ପ୍ରଭାବକୁ ପୁଣି ନିଜ ଭିତରେ ଅନୁଭବ କରି ଚାଲିଛନ୍ତି। ଆପଣଙ୍କୁ ଅଭିନନ୍ଦନ ଜଣାଉଛି। ଇଏ ପ୍ରଥମ, ଆଜି ଏହି ସମାବେଶର ପ୍ରଥମ କାରଣ ହେଉଛି ଏଇଟା। ଦ୍ୱିତୀୟ କାରଣ, ଏଇ ଯେଉଁ ଭୂମି, ଏଇ ଭୂମି ଯାହାଙ୍କର ଅବଦାନ ଆମ ସମସ୍ତଙ୍କ ପ୍ରତି, ଉତ୍ସବାନନ୍ଦ ସାମନ୍ତରାୟ ଏମିତି ଗୋଟେ ବିରାଟ ଐତିହାସିକ ନାମ ସିଏ ନୁହେଁ, ସାହିତ୍ୟିକ ନାମ ନୁହେଁ, ଶିକ୍ଷାବିଦର ନାମ ନୁହେଁ, ଦାର୍ଶନିକର ନାମ ନୁହେଁ, କିନ୍ତୁ ବିଧାତାର ଦୃଷ୍ଟିରେ ସେ ଜଣେ ବିରଳ ବ୍ୟକ୍ତିତ୍ୱ। ଓଡ଼ିଶାରେ ଧନିକ ଲୋକଙ୍କର ଅଭାବ ନାହିଁ, ଓଡ଼ିଶାରେ ବ୍ୟବସାୟୀଙ୍କର ଅଭାବ ନଥିଲା, କିନ୍ତୁ ଆଜିକୁ 60 ବର୍ଷ ତଳେ, 70 ବର୍ଷ ତଳେ ଯେଉଁ ଗୋଟାଏ ବ୍ୟକ୍ତି, ଭାରତରେ ସାଧୁସନ୍ଥମାନଙ୍କର ଅଭାବ ମଧ୍ୟ ନାହିଁ ଏବଂ ପ୍ରତ୍ୟେକ ବ୍ୟବସାୟୀ, ପ୍ରତ୍ୟେକ ପୁଞ୍ଜିପତି, ପ୍ରତ୍ୟେକ ଧନିକ ସଫଳ ବ୍ୟକ୍ତି ପରୋକ୍ଷ ଭାବରେ ହେଉ ବା ପ୍ରତ୍ୟକ୍ଷ ଭାବ ହେଉ, କେହି ନା କେହି ଜଣେ ସନ୍ତଙ୍କର ଅନୁରାଗୀ ହୋଇଥାନ୍ତି।
किंतु श्री अरविंद के अनुरागी हवा सहज नुहे श्री अरविंद गतानुगतिक संत साधु नुहति श्री अरविंद जन दिग्द्रष्टा जहाँ को जी जानवाक आरंभ कर जीवदशा भितर से पारना विशेषत्वर भूमिका मात्र आम उपलब्धि करूँ आम जीवन शेष हो क्वचित कहीं ओडिशा श्री अरविंद को जानूली सेत जड़े व्यक्ति जड़े साधारण व्यवसायी व्यक्ति सी तरह अनुरक्त होने जाणी ना आज प्रकाश कले कि असुंदर कथा हम ना प्रति मास सी से जुगर हिसाब से जिते टाँग आश्रम को अवदान दूसरे नवज्योति कार्यालय से स्थान आम अक्तिर को आने तार पटातर ना अर्थात सी जड़े आशीर्वाद पूत व्यक्ति से जो अभिप्रेत व्यक्ति यही व्यक्ति मानक सामाजिक दृष्टि देख चलो ना गोटे विदग्ध आत्मा हूँ तो से आत्मा जन्मग्रहण करवसाय सफल है कि ना से बड़ कथा नुहे जन्म जन्म धरी चली गोटाए जीवन और जय जात्रा ताकि गोटाए षाठी वर्ष पचास वर्ष कि सतुरी वर्ष हूँ तो से आत्मा अभिप्रेत हो आसी एति काम करिया स्थान दवापाई नवज्योत कार्यालय गठन में सहायता दवापाई सी गोटाए आशीर्वाद पूत आत्मा केवल से तरह भूमिका चला हूँ तो आउ कि अधिक किसी नुहे तेनाली जो व्यक्तित्व प्रति आम आज तार शतवार्षिकी श्रद्धाजलि ज्ञापन कर सर्वोपरि यर्ष आम गोटे महत् शतवार्षिक उद्यापन करुचु श्री माँ सहित श्री अरविंद साक्षात शतवार्षिक 1914 मसीह जहाँ आरंभ होता आज संपूर्ण हो गोटे वार्षिक तार तात्पर्य ये मोर वक्तव्य जो विषय वस्तु कि जो शिरोनामा अनिर्वचनीय से प्रासंगिक हो जा बहुत प्रकार इतिहास लिखाई सामाजिक इतिहास राजनैतिक इतिहास साहित्य इतिहास किंतु आध्यात्मिकतार इतिहास लेखा जाए ना कारण से भाई इतिहास लेखिया भाई योग्य व्यक्ति आज पर्यंत संभवपुर ही ना आध्यात्मिकतार इतिहास बहिर्दृष्टि कहार आखिरी धरा दब ना महान महाकाव्य मानक तार इंगित दि जा गोटे दृष्टांत मुझे खाली जहाँ मन को आस वर्तमान जिते बड़े महाभारत युद्ध शेष हो जा शेष थर पर सूर्यास्त हो जा विराट कुरुक्षेत्र शमशान भूमि उपरे सब नीरव निस्तब्ध केते घंटा पूर्व आत्तनाद अट्टहास्य एवं वीरर निर्घोष से सब हठात कुआड़े दिगंत विलियमान हो जा अर्जुन शेष थर पर रथ चढ़ेकी समर क्षेत्र विदाय नौ जो शिविर रही कुरुक्षेत्र युद्ध क्षेत्र अदूर से पांडव मान शिविर था कौरव मान भी शिविर था शिविर को सी प्रत्यावर्तन करारथी श्रीकृष्ण स्वयं शिविर आगे से पहुंची जाती मन दिन बेस गौरव बहुत आसी ए महायुद्ध समाप्त है मु विजयी साधारण परंपरा कहे जे सारथी सी रथर ओह्ल पड़ब तापर जो रथारूढ़ जी सी अवतरण करजुन अपेक्षा कर श्रीकृष्ण ओह्ल पड़े सी अवतरण करूना आश्चर्य हो अर्जुन टिकए चिंता करूँ निश्चय किसी अर्थ थी यार पर मुहूर्त सी अनुभव कर श्रीकृष्ण किए सी निजे अवतरण करीकृष्ण कहते इंगित तुम्हें चली जाओ से दूरे जाऊँगी आश्चर्य होपर श्रीकृष्ण अवतरण करवा मात्रे से समग्र रथ हुतु हुतु हो जल अर्थात युद्ध बेले जो सब अलौकिक अस्त्र कौरव पक्ष महावीर मैंने प्रयोग करते रथ प्रति अर्जुन प्रति से सब श्रीकृष्ण से उपस्थित थे बोली अकामी हो जा रथ भितर अब्जर्व नहीं रही जाए से स्तर पर जो श्रीकृष्ण से रथ त्याग कले हठात विस्फोरण घटे एवं सारा रथ जली जाए कि जो इतिहास गोटाए अदृश्य अंश
जे जहाँ घटुला से युद्ध बेले तार साक्षी कई ना ठीक सेमती भाव आम जो पृथ्वी में रही भौतिक जगत ये वस्तुगत जगत जगत को आच्छादित करतरे या चतुर्दिगरे एक महान अलौकिक जगत रही चेतनार जगत से शक्ति सुशक्ति कुशक्ति अपशक्ति दुष्ट शक्ति से विराजमान करम जीवन पर प्रभाव कौन जानवार शक्ति आमर ना आम अज्ञान जीव मैने अंधकार भितर आस्ते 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 टिके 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 पादे पादे जन्म जन्म धरी आलोक आड़ गति करुचु ये सारा पृथ्वी रहस्य बुझा भाई सृष्टि रहस्य बुझा भाई शक्ति आम होना तेणु अनिर्वचनीय वचन में प्रकाश करहबनी अनिर्वचनीय जन कहीं प्रश्न करें आप विद्वान व्यक्त समस्ते अध्यापक मैंने अच्छा डक्टर मैंने अच्छा वकिल मैंने अच्छा जो अनिर्वचनीय होता इन एक्सप्रेसेबल कौ साहस रे मनोज बाबू तुम्हें वचन में परिणत करने चेष्टा कर ना ठीक कथा प्रश्न ठीक यथार्थ कितु कथा है आम जीवन सबुठ सूक्ष्म जिनस अनिर्वचन जिते बड़े युवक बड़े आप प्रेम पड़े केते थर कही आहा मुते भल पाए तुमको भाषा से प्रकाश करना से गोटे प्रकाश सी गोटे अभिव्यक्ति जिते बड़े आप सुंदर पुष्पटे महक अनुभव करुवे जदि मु कह भाई टे लिखिदि से महकर गुण सब जहाँ पढ़ी मुझे महक टी पाईपरि पारे ना आप से सुंदर महक केवल अनिर्वचन हो रही जिते शिशुटीए दिने हजि जा गोटे मेला भितर कांदुची माँ ठू अलग हो जाए कुंडे पकई आ दु चार जन मिसी जाती कहते अरे तु तो माँ के देखापी कह आम खोजी दबू किमता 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 मान मो माँ जे सबुठ सुंदर तार आपेक्षिक दृष्टि तार माँ सबुठ सुंदर तार से हूँ सत्य जीवन में सबकि आपेक्षिक आध्यात्मिक ज्ञान आध्यात्मिक अनुभूति सबुठ आपेक्षिक सबुठ व्यक्तिगत अनिर्वचनीय से अनुभव को वचनता प्रकाश कर हम ना जो ठीक जीमती पृथ्वी ठू 13 लक्ष गुण बड़ सूर्य ताक कल्पना करने संभव 13 लक्ष गुण बड़ आम पृथ्वी ठू तथापि आम ये स्थूल दृष्टि अवलोकन कर सूर्य प्रतीक को अवलोकन कर जो सूर्य को देखुचु सी बहु पूर्वर सूर्य आज सूर्य से नुहे ठीक सेमती भाव अनेक महत्तम जो सब विषय रही जो अस्तित्व रही जो विभूति रही जो महाशक्ति रही आम सामान्य आकलन करकी चेतना आमको भगवान देपर्यंत जदि से ही चेतना को आम प्रकृत भाव प्रयोग करू अनिर्वचन गोटे पैराडक्सिकल वार्ड ताकु संस्कृत कौन कह जाए गोटे शब्द अच्छी तार गोटे मन पड़नी शब्द जहा से परस्पर विरोधी आम विरोधावास विरोधावास गोटे आउ गोटे अच्छी आ गोटे शब्द अच्छे मन पड़ ठीक मोर कूटाभास कूटाभास गोटे शब्द अच्छी विरोधाभास गोटे शब्द अच्छी आम सारा जीवन गोटे विरोधाभास सुख दुख ओतप्रोत जड़ित हो रही था आशा प्रत्याशा ता संगे हताशा ओतप्रोत जड़ित हो रही था जहाँ प्रत्याशित एवं अप्रत्याशित प्रत्याशित भितर अप्रत्याशित एभली जड़ित हो रही था आप हतबम्ब काली सकाळे राति पाहिले राम ठाकुर होते राजा प्रत्याशित प्रभात हवा बड़क अप्रत्याशित घटना घटी जानवास विराट प्रज्ञा पुरुष अवतार श्री रामचंद्र इति बड़ ज्ञानी प्रज्ञार अवतार से असंभव हेम मृग सजन्म तथा राम लुभे मृगाय
गोटे सुनार हरिण संभवपुर नुहे साधारण कथा ज्ञानर कथाप महान प्रज्ञार प्रयोजन ना कि राम तापथर जाऊँ मारे या बड़ विरोधाभास कौन थे बड़ परस्पर विरोधी अभिज्ञता आम जीवन में कौन थे यही परस्पर विरोधी अभिज्ञतार गोटे विराट अंश हूँ आध्यात्मिकता जुगी जुगी केवठ आध्यात्मिकता सूत्रपात है तार इतिहास चेतनार इतिहास मानव जातिर इतिहास किंतु प्रायत तो आम देखु गोटे आध्यात्मिक अनुभूति सहित आ गोटे आध्यात्मिक अनुभूति संघर्ष घटी घटी चली जेते बड़े दुई जन अवतार देखा दौर एका थोरे आध्यात्मिक इतिहास रे गोटाए मुहूर्त गोटाए मात्र मुहूर्त थिला जेते बड़े दुई जन अवतार एक समय रे पृथ्वी को आसी थिले पूर्वरु मास रे अरिण कथा पूर्वरु बहु पूर्व परशुराम अछन्ति राम आसी जाइछन्ति परशुराम जन अवतार शक्तिर अवतार जदि शक्ति को छाड़ दिया जाए तार निजर स्वच्छा प्रणोजित कर्म रे ए पृथ्वी असंभाल हो जीवन परशुराम बारंबार निक्षत्र कर पृथ्वी को क्षत्र थे शक्ति प्रतीक सी देखा ब्रह्म तेज ब्रह्म शक्ति स्थूल शक्ति तुलना बहुत अधिक गरियान अधिक शक्तिशाली ठीक कथा किंतु ताकू केवल शक्ति द्वारा प्रण जदि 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 प्रमाण करने को पड़े चिरदिन ताले शक्ति कौन अशक्ति कौन पृथ्वी किसी रही ना अतए परशुराम जीवित थी अवस्था से रामचंद्र आविर्भूत हो नैतिकतार अवतार विवेकर अवतार जो नैतिकता में विवेक स्थूल शक्ति को नियंत्रण कर पार किंतु कन्फ्रंटेशन शिवधनु भांगी दे हरधनु भांगी रामचंद्र परशुराम उत्तेजित ये बड़ साहस कहार से धनु को से भांगी दब आसी पहुँची जा गोटाए मुहूर्त से ही मुहूर्त परशुराम ता पर मुहूर्त सी आउ अवतार होकर नहांती ऋषि हो गले अवतारत्व ताको श्री अरविंद ग्रह सरी श्रीरामचंद्र ग्रहण करें देखु गोटे आध्यात्मिक धारा आ गोटे आध्यात्मिक धारा विरोध करुसी बड़ विचित्र इतिहास धर्म नाम पृथ्वी जिते संघर्ष घटी जिते रक्तपात घटी जिते युद्ध घटी दुई दुईटा महायुद्ध एवं इतिहास रे सहस्र गृहयुद्ध राज्य राज्य भितर संघर्ष समर से समस्त को एकजुट करदे जिते रक्तपात हो जो रक्तपात रक्त समुद्र या बेसी महासमुद्र रक्त या धर्म धर्म भितर संघर्ष कि विचित्र कूटाभास कि विचित्र विरोधाभास ये जीवन में अभिज्ञता रे विहोल हो मनीष तथापि आध्यात्मिक अनुसंधित्सा जीवित रही किंतु आज पर्यंत से अनुसंधित्सा आम आगे जो प्रतिश्रुति परिवेशन करी से प्रतिश्रुति कौन मोटामोटी भाव कहले मुझा कहली जो सब प्रश्न मुझे पाई तार बड़ ताकू प्रश्न उल्लेख न करके उत्तर दे जाऊँ मोटामोटी भाव से सब सारांश है ए जीवन अलिक ए जीवन चिरका संघर्ष बहुत रही थी अतए ए जीवन दूरे जाओ सांसारिक जीवन दूरे जाओ मिथ्याचार समग्र जीवन गोटे मिथ्यार स्तवक सुंदर फूल स्तवक देखा भारी सुंदर धरी पकेले कंटार आप हाथ चिरी ही चल जीवन संज्ञा अतए निर्वाण लोभ आउ पुनर्जन्म जीवित न हो बेस भल कथा आपत्ति किछ ना प्रश्न किंतु आसे यही तत्व परिवेशित बार परे हजार हजार वर्ष चलीगले अढ़े हजार वर्ष चलीगला तथापि आम जन्मग्रहण करुचु आम संघर्षरत रहुचु तथापि गोटाए आश्चर्य प्रकार आशा आम को किसी ना कि संकेत दूसरी ना जीवन ठू दूरे जावा कि जीवन को गोटाए अस्तमित सूर्य परिणत करवा संभवपर नुहे
जो सूर्य अस्तमित हम से कालीपुर उदय हम तेणु जीवन रन किसी तात्पर्य थपे हेले आम सचेतन भाव एक कथा मन को नणिले आम भितर अंतसत्ता यहाँ जाने बोली आम बारंबार जीवन को फेरी आसुचु जीवन को आवरी रोचु एवं आशा करुचु प्रति मुहूर्त पर मुहूर्त सुखकर हम यही मुहूर्त में जिते बेस दुख पाई थाए ना कहीं धक्का पाई थाए ना कहीं निराश ही थाए ना कहीं पर मुहूर्त सुखकर हम आशा आशा ही दुखर कारण नुहे केवल आशा मध्य आमको जीवित रखिबार आमको जीवन पथर जात्री रूपे उत्साह देवार गोटाए विराट अवलम्ब अनेक गोटे ग्रीक लीजेंड जानते जितेबले मनीष क्रमगत भाव अग्रसर हो प्रगति पथरे उपदेवता उपदेवी माने बड़ आतंक मणुंट जे दिने आमठू बेसी गरियाने माने हेजिबे से माने पांडरा गोटे सुंदरी सृष्टि करी पठाऊँ मनुष्य को विभ्रांत करने पांडरा नहीं आस गए बाक्स चमत्कार पेड़ीटी एवं जहाँ बहुत सी प्रथम जौतुक रूपे पेड़ी खोल जौतुक हूँ से अभिशाप मन रखते समस्त एवं पेड़ी खोलीदे मात्रे से नाना प्रकार दुख जंत्रणा भूत प्रेत बाहरी आस प्रकार रोग व्याधि सबू से किसी करते पेड़ी को बंद कर सभा शेष एक चमत्कार सुंदर निरीमाखी शक्ति बाहर आशा से आशा आमको आमर जीवन पथरे प्रति पदक्षेप नापी प्रेरणा दे चली आज ये लंचटा बहुत खराब डिनरटा भल हम आज मत यठ भल लगुन आगामी काली अन्न पाठ भल लगे ये सिनेमाटा बाज हो कि देखिए लाभ होलानी कि पर सिनेमाटा भल हो पाए प्रति मुहूर्त आम अज्ञात सारे आम अचेतन भाव यही आशा आम को प्रोजित कर रखी किंतु ये अज्ञान आशा जदिओ समग्र जीवन को जदि आप ग्रहण करेंगे मनस्तत्वविद मैंने कहते जे आनंदर मात्रा दुखर मात्रा टू अधिक आम आनंद को केते बड़े मन रखुना दुख को बेस मन रखु मु बारंबार कथा कही अनेक समय जो चार दिन पाँच दिन वर्षा हो आपण खूब विरक्त होते षठ दिन सूर्योदय हो सुंदर सका आहा केड़े सुंदर सका छदिन आगु बराबर सुंदर सका होता कि आम मन रखु नु आम बर्थ रईट हूँ आनंद तेणुक आम आनंद को मन रखुना कि सम टोटल ऑफ लाइफ एक्सपीरियंसेस जीवन सर्वमोट जो अनुभूति से आनंद संख्या आनंद परिमात्रा दुख टू अधिक बोली मनस्तत्वविद मैंने कहते आध्यात्मिक आदमी कहते हैं छाड़ दिंतु धरीगला जीवन दुखम यही दुखमय जीवन कौन से सत्य सृष्टि आध्यात्मिकता परवर्ती जो तत्व से तत्व है माया माया किए बाबू तुम्हें जे मायार उत्तीर्ण हो गल आमको एक कह तुम्हें जदि मायार उत्तीर्ण होमको माया बोली कही पार उत्तीर्ण हमार पंथा तो निश्चय अच्छी से पंथाटी कौन कह खाली माया बोली कहीकि पुणी जीवन को बर्बाद करदेवार जो बाणी से बाणी शुणिक लाभ ना जीवन बर्बाद हो पार ना जनसंख्या बढ़ी बढ़ी चलती सृष्टि गोटे कौ अजना महत्व जो ये पृथ्वी में मानवतार स्रोत अविरत गतिवान गतिशील हो रही आज पर्यंत आध्यात्मिक इतिहास जो द्वंद्वमूल प्रश्न सहज समस्या टी समस्त सन्यासी भिक्षु भिक्षा दब किए धरतु बौद्धवाद मुद्धवाद समस्या कर भावे ना मु गोटाए निर्दिष्ट परिप्रेक्षी गोटाए कथा कहूँ बौद्धवाद भूमिका थी विराट भूमिका इतिहास पर ये समग्र धर्म भूमिका एकांत प्रयोजन अनिवार्य थिला प्रति मुहूर्त जो जुगरे जो प्रकार तत्व आमको परस दि जा तार महत्व थिला तार जथेष्ट चाथार्थ थिला धरंतु समस्ते बौद्ध भिक्षु हो गले कौट भिक्षा बटे पाइबे ये सब परस्पर विरोधी जिनस
प्रसंग प्रत्येक तत्व भीतर रही आसुचंती श्री अरविंद ना ए सृष्टि गोटाए आज तो बिग बैंग थ्योरी बातिल हो गला ए कई दिन तले कई सप्ताह तले वैज्ञानिक मैंने कहीदे बिग बैंग नुहे सेमती किसी हैनी ए सृष्टि केवे आरंभ होना यो कथी आज वैज्ञानिक मैंने अनेक वैज्ञानिक मैंने आध्यात्मिक सत्य पाखक आसीगले से जो कहार समय अवसर मैं आज ना कि सृष्टि आरंभ ना कि अंत ना यही कथाटी बुझा सहज नुह तेणुक गोटे बिग बैंग थ्योरी दिहला जे हठात दिन विस्फोरण सृष्टि आरंभ हो गला अरे बाबू जो जहाँ विस्फोरित है तो समग्र सृष्टि रहस्य लुचिक पूर्व ना किमी कि जोटा विस्फोरित होगी सृष्टि ये कोटि कोटि नक्षत्र ग्रह समर्पर हेले सूर्य समर्पर हेले सोलार सिस्टम पृथ्वी जीवन से सब तो रही था से जोटा विस्फोरित भितर अत आरंभ सेटा किमी हम ता पूर्व से जो वस्तुटी आसला से जो शक्ति विस्फोरित है तार आदि केवे तार आरंभ केवे तार उत्तर ना विज्ञान पाखे कि उत्तर हूँ आदि ना कि अंत ना असुविधा है आम मन द्वारा यही कल्पना करना आप स्थिर एक चिंता करूँ ये सृष्टि आदि ना कि अंत ना स्पेस जो व्योम जो आकाश यार सीमा ना कि दिगंत बोली किसी ना दिग्बल बोली किसी ना जातु दूर को चली जातु आप कल्पना भितर गोटे मुहूर्त आसब जदि आप भाग्यवान होते समाधिस्थ हो जदि से दुर्भाग्य हो नगल होते तो से चिंता करूँ ना से कन्सनट्रेसन करते किंतु जो व्याख्या गोटे आज विज्ञान दौर आदि ना कि अंत ना मनस्तत्व विज्ञान आध्यात्मिकतार बहु तत्व को आज स्वीकार करेला श्री अरविंद कहते आप समय जानती मुझे पुनरुक्ति करेक्षी जे यही जीवन यथार्थ्य प्रमाणित हम जिते बड़े मनीष एक पूर्णतर जीवन निजे जाणत हो जापर आज मनीष निश्चय अपूर्ण मनीष कितु यही अपूर्ण मनीष विधातार शेष प्रतिश्रुति नुहे विधातार कल्पन यही गोटिक शेष मुंडी बरा कार्य नुहे जहाँ बारंबार एकाधिक थर कही लिखी आम अज्ञानता एवं विश्वास अभाव मुझे गोटे वक्त कही बोधे श्री जगन्नाथ से अपूर्ण कितु पूर्णतार प्रतिश्रुति से बहन करपूर्ण रही गले मनीषर धैर्य जो रानी गुंडीचा जार प्रतिनिधि हठात खोली देला द्वार अपूर्ण रही गले किंतु दिने से ही अपूर्णतार पूर्णता आसब ए सृष्टि देश परिपूर्ण हम यही प्रतिश्रुति श्री अरविंद दौंती सम्भवपर हम जो महाजगर से निजक समर्पण करते जो जगर एकमात्र पुरोधा जो यज्ञ एकमात्र तपस्विनी गार्जन श्रीमा जहाँ परिपोषण करुले श्री अरविंद से यज्ञ को जग को सी अति रहस्यमय विराट व्यापार से कहते से जगद्वारा जो उपलब्ध अतिमान शक्ति से शक्ति मनुष्य को रूपातरित कर आज घेरी अपूर्ण मनुष्य दिन पूर्णांग मनुष्य परिणत हो प्रश्न आसब ये जो विराट कथा आमर भूमिका से कौन यही प्रश्न बहुत चिठी रूप पाई ठीक अन्य जेकोसी जग सिम को आपती प्रेसक्रिप्सन अच्छी आप सका उठे ध्यान करेंगे हटजग टे कर खूब भल कथ आपत भी करूँ से कथा कि आपत्ति ना कि श्री अरविंद जग आम किमी करवा ये तो गोटे विराट जो ऐश्वर्य कथा श्री अरविंद कहते जो प्रतिश्रुति से दौंती आम समस्त कल्पनार बाहर जिते बड़े प्रथम श्री अरविंद पढ़ी मोर मन पड़ी मु तो कई कई जानी आप मैंने मोर समावेश जवान थे मुझे नास्तिक थी संपूर्ण नास्तिक थी कौन सी धर्म तत्व मत अभिभूत कर पार ना जिते श्री अरविंद को पढ़िली मोर प्रथम मनरे गोटे विस्मयकर
प्रशंसा बाणी आसला आरे ये सबुठ पृथ्वी बुद्धिमान मनुष्य ये बुद्धिमान आउ किसी नुहे कारण समस्त धरी नहीं मनुष्य जहाँ से कहीं कही ना कहारी मुंड को आसीनाई जे जदि बिवर्तन रे नाना प्रकार कीट पतंग तरलता आरंभ कर पशुपक्षी पर मनुष्य भाई गोटाए प्राणी सम्भवपुर मनुष्य ठू उत्थतर महत्तर प्राणी सम्भवपुर कहीं नहब ये कथा तो कहारी मुंड को आसना आज पर्यंत अति सबुठ बुद्धिमान लोक ये जदि श्री माँ को देखी न था मुझे रही था श्री अच्छे सब बुद्धिमान लोक माँ को देखा पर यह अनुभूति है बुद्धि काम नुहे एक अवर्णनीय अनिर्वचनीय शक्ति कर्मरत एक अदृश्य मंडल कर्मरत रही पृथ्वी परिवेश किमती दिने टिकिए ग्रहणक्षम हबो टिकिए संवेदनशील हबो जहाँ फल से घूर्णायमान सुदर्शन चक्र भाला जो शक्ति बुलू तार स्पर्श स्वीकार कर पार सहयोग कर पार पुनी प्रश्न आसुच्छे आम कौन कर दिगरे मन पड़ू माँ को जन प्रश्न कले माँ आम तुमठ कौन आशा करवा सबकि तुम्हें आमठ कौन आशा करो किछी ना हैप्पीली नथिंग अर्थात माँ निजे जानते से जो विराट तांकर योजना रही विधातार जो योजना जो दिव्य शक्तिर योजना दिने एक महाशक्ति आसिक आम को रूपातरित करम भाई निरीमाची प्राणी मान विशेष किसी सहयोग कि विशेष किसी कोलाबोरेशन सहकारित दवा भाला शक्ति आम ना कि आम भूलिगले चलो ना प्रथम प्रश्न उत्तर आम तुमठ कौन आशा करूँ सबकि आम कहीं ग्रहण न करवा आम माँ को सबकि आशा कर आरंभ करवा बर्तमान आमको शक्ति दिखाई एक अनागत भविष्य आधार रूपे आम जमी आम चेतना को प्रस्तुत कर पार चेतना को प्रस्तुत कर पार आम के करूँ चेतना के प्रस्तुत कर पार्छ यही प्रश्न जदि आम निज भर संजीवित कर रखा आम जदि यही प्रश्न आम करवा जे मुझे समाज पर कम करजर चेतना को विश्लेषण करने प्रसारित करने पर देखापी मुते समय कित शक्ति उपयोग करुच्ची आम जानपर आम से विषय प्राय निश्चेष्ट अथच जोग माने होची जोग इज प्राक्टिकल साइकोलॉजी निज भितर निज चेतनार गवेषणागार आम जब कार्य करूँ आम देखा कि विराट शक्ति आम निज चेतनार रही कदापि भावे ना मुझे कहूँ काम करी ना खाली मन अच्छे गोटे कथा जिते बड़े मुझे प्रथम आश्रम को आसली कौन से व्यापार नहीं कर मनातर घटला के सागे मुझे भाविस अन्याय करुँचे मुझे प्रतिवाद कली से मो विषय नाला कथ कह आरंभ कली माँ को चिठी लिखिली जे माँ यही घटना एवं मत यही कथ कौ विषय माँ तीन चार पाराग्राफ उत्तर दे प्रथम प्रश्न प्रथम उत्तर हूँ तू जहाँ कौच ठीक एवं घटना को परिवर्तन करिया पाए जहाँ पदक्षेप ना कथा मनोजी एलिसी बट इफ यू वांट टू डू साधना रिमेम्बर इफ यू वांट टू डू साधना मुझे दु वर्ष रही आश्रम से तार मैंने मोर साधना आरंभ ही ना इफ यू वांट टू डू साधना यू सुड नॉट ओनली नॉट बदर अबाउट व्हाट अदर्स से अबाउट यू बट इवन अबाउट व्हाट अदर्स थिंक अबाउट यू जदि तू साधना करने को चाहू तेबे खाली तो संपर्क में किए कौन कहला से बेखात करथेष नुह किए तो संपर्क कौन भावुची ताकू मत बेखातरी करूँ
to please that divine and divine alone ought to be your responsibility. भगवान को प्रीत करवा तो एकमात्र दायित्व आउ कि नुह ना आज पर्यंत मुझे इफ यू वांट टू डू साधना पर्याय रही मोर मन हुए आज पर्यंत मु क्षुब्ध हुए जो अन्या भाव में मत किए समालोचना कै उचित नुहे तथापि तो हुए अर्थात सिद्धि लाभ सहज नुहे जो मन आम जन्म जन्म धरी आहरण कर आसीचु जो मन आम को आम भर बारंबार बारंबार नुआ नुआ रूपरेख नहीं कि प्रकाशित तो होती तार संस्कार इति बेसी भीषण विभीषण संस्कार जे ताकु मनेबा सहज नुहे जेते बले लेखाई जेठी लेट दाइट विल बी डन भगवान तुम्हर इच्छा पूर्ण हो तो अधिकांश प्रार्थना मुझे कहे मोर इच्छा पूर्ण हो ताको नाम रे भगवान तुम इच्छा पूर्ण हो कि तो यही मोर इच्छा प्रकृत मोर इच्छा यहाँ मोर मन पड़ी गोटे घटना माँ कही ओहो से कह उचित नहीं मुझे जानी कितु कही पकुची आप अंतरंग समावेश नुआक आश्रम जोग दे था नुआक उन्नीस तेसठी बस जोग दे पौष्टि बस घटना यहाँ निखिल भारत लेखक सम्मेलन होची कोचिन पाखे केरल मत निमंत्रण मिलला भारि सुंदर निमंत्रण पत्र आप आसे आम आप कन्याकुमारी देखे नहीं जीव इमी भल भाव रखू आप खाद्य कोर्स व्यवस्था करा इत्यादि इत्यादि भारत बहुत बड़ बड़ साहित्यिक आसुचार मु जड़े नगर जो मत तीस वर्ष बयस से बड़े मत डका बड़ खुशी लगला कितु माँ को तो पचार भी जीवे कि ना से गोटे सका डाक आसता है उपरवा डाक आसता है आश्रम पोस्ट अफिस उपर डाक चिठी खंडी आ चार्टा बेले से अमृतदा बोली जड़े थे माँ के सेवक आश्रम मैनेजर अमृत अभावन चरित्र सी ताकि पूर्वजन्म कैली विचित्र सी एक भिन्न इतिहास से तो कहीपर बर्तमान मुझे चिठी खंड को देली आप पढ़े कहे मुझे जीवी कि ना से कहले सका एगारटा आस मुझे कह सका दसटा बेले माँ का जाती मुठे एगारटा बेल गली से कहले माँ कहले मुझे जावा उचित बोली सी जाऊ बोली तुम्हें पुणी कौन से चिठी कहीं पठेल बोली मु माँ किमी कह मत का चार्टे बेल चिठी खंड पाइली पांच बेल आपको देली सका तो आसूसी ओहो हो माँ से भूल करती बोली माँ भूल करती ना हाँ तुम्हें रात तुम चेतनार थिला यहाँ माँ देखी से कही देखिए हाँ बोली स्थूल चेतना सूक्ष्म चेतना विशेष पार्थक्य न था सेमती गोलमाल कर दिखे टी के सूक्ष्म स्तर में तुम कही तुम जाओ बोली से भूल जाए स्थूल कि सूक्ष्म कौन डिफरेन्स खुशी हो गली मुख किंतु ठीक जो मैंने आश्रम मेडिटेशन हॉल देखी पचर अमृता अफिस जो अकाउंट्स अफिस बर्तमान मुझ बाहर की मेडिटेशन हॉल आसूसी श्री अरविंद समाधि पर्यटन आसी ना चिंता ग्रास करुच्ची मत निष्कपट कह पैसा मुटे ना जीवी किमी आगे गोटे फास्ट क्लास जीवी डेलीगेट मुंट डका निमंत्रण हो पैसा सारे पर देवे अलग कथा कि मुझे जीवी कमी टिकेट किणवि कमी माँ तो कहीदे जाओ बोली किमी जीवी से पर्यतं आसी हठात जल्द पछ डाक मनोज बाबू बोली पड़े नवजात माँ को आज जो सेक्रेटरी आप कोचिन जीवे ना माँ कहते आपको देदेपी टा हठात मोर मन क्षोभ पहुँच जा माँ का पाखे से अमृत चली आसे नवजात अच्छा से कहीदेले ओ तो देदेव टा पर कितु मत आस गोटे चिंता जो माँ मोर यही कथा बुझीपारे जो मोर टा ना बोली सी तो बुझीपारे थे मुझे जीवाप उत्फुल्ल होली बोली से हाँ करदे तो जदि था मोर अवस्था कौन होता था मुान प्रकार खुशी हो पारि था कि ना हो पार था आज से भाई परिस्थिति हेल्ला पारि माँ हाँ कह ना कह मोर कि जाए सेना मुझे ग्रहण करे लेट दाय विल बी डन ये साफल्य हुए तो मोर है चेतन कि नाता ये कल्पना करूँ श्री अरविंद गोटे एफोरिज्म एफोरिज्म हूँ बड़ सांघातिक कथा सार फिलिप सिडने सेड
the criminal led out to be hanged. Sir Philip Sidney किए इंग्लैंड जो विराट महा ऐतिहासिक पुरुष से संभ्रांत पुरुष लेखक सामंतवादी ऐश्वर्य से जोड़े गोटे पृथ्वी से युद्ध क्षेत्र से निज जीवन जिते से आहत हो पड़ते आघात जो नुहे तृष्णा जो जीवन प्राय चली जाकर जड़े सैनिक जो सहकारी कौठ किसी पा गोटे पात्र संग्रह कर दवापाई से पीले से बसी जाते से पीवा को जाऊँ देखिले आउ जो सैन्य पड़ी बड़े हताश भर अनेक रही पाटी सांगे सा कहले पा मु पीबी दियो सहकारी कह ना सार आप कौन कहते आप जीवन मूल्यवान सी लोकटी कहे आगे आप पीवं से पा से सैनिक शेष वाक्य हूँ दाय नीड जटर देर माइन तोर आवश्यकता मोर आवश्यकता बेस अधिक पाँच देदे शेष वाक्य सब बरीगले से फिलिप सिडने दिने कौन कही गोटे दिन बंधु सागर जा रास्त सी गोटे लोक को फाँसी मंच को नि से कहते योकटी मुपारी था जदि भगवान करुणा कृपा मत रक्षा कर सर फिलिप सिडने सेड ऑफ द क्रिमिनल लेड आउट टू बी हैंग्ड देयर बट फॉर द ग्रेस ऑफ गॉड गोज सर फिलिप सिडने श्री अरविंद कहते वाइज आर हेड इज सेड देयर बाय द ग्रेस ऑफ गॉड गोज सर फिलिप सिडने जदि सर फिलिप सिडने को फाँसी मंच को निता सी कहीपारी था भगवान करुणा जो फाँसी मंच को जा सहीटा प्रकृत ज्ञान गर्भ कथाई था अर्थात जी जोगी जे साधक ताई जीवन ट्राजेडी कमेडी किसी नुहे सबकि गोटाए विराट जो अभिज्ञता संचय करें चलु ता प्रति अवदान मोर से शक्ति रचा से आज भी ना जहाँ मुझे ग्रहण करेबी कि ग्रहण कर नवा यही अभ्यास करने आप माने समस्त को माँ आह्वान दौरान जे निज चेतना भितर गोटा विराट गवेषणागार रही देखु कति दूर आप निजकू प्रकृत जड़े भगवान कर्मी भाव ग्रहण करे कर्म करे से कर्मर जी हुकुमता जे मालिक जी ताप दायित्व छाड़ से निजे कर्म करे कर्म निर्वाधिकार अस्ते माँ फले से कदा चल तार सत था कते दूर आम से पारिथु जदि आम अहंगाम को विचलित करते आस्ते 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 मोर चेतना आप चेतना ए समस्त चेतना गोटे विश्व चेतना अंग मो चेतना जिते बड़े मुझे सामान्य साफल्य अर्जन करी से साफल्यर अंशीदार हे समग्र विश्व चेतनार जो मैंने एक एक आधार अर्थात पृथ्वी जावतीय नर नारी केतोटी कथा मन रखा पड़ा प्रथम कथा हूँ जीवन में यह अभिज्ञता ना जहाँ आम को कौन सी प्रकार ऐश्वर्य न करुच्ची जदि ठीक भाव में देखिपर यह घटना ना जो थी किसी ना कि शिक्षा आमर अंतर्चेतना आहरण कर पार ईगो चेतना नुहे बहिर्चेतना नुहे अंतर्चेतना जिते बोध कई कहे ये जो विशिष्ट साहित्यिक एवं विशिष्ट साधक मो हृत्कंप हुए कहनी कहनी हाँ विशिष्ट साहित्य को स्वीकार कर साधक नुहे आइनस्टाइन बहुत लोग अभिनंदन दौर सभार अभिनंद सरीगला आइनस्टाइन एक्टिया बस गोटे छोटे जिले पचे तुम्हें किए बाबू ना मोर नाम आइनस्टाइन तो कर कौन ना विज्ञान अध्ययन कर ओहो मुझ गला वर्ष शेष कर दिली विज्ञान सहज विज्ञान सरी एक बार वर्ष आसो रही सामान्य प्रचेषा करने साधारण संपर्क मोर यही अभिज्ञता मुझे से ही छात्री टीए जी भावुची से विज्ञान शेष कर दे सहज विज्ञान बोटी पढ़ी सप्तम श्रेणी से आइनस्टाइन समकक्ष हो जाए।
आमको अब्याहत रखा पड़ो ये नम्र भाव एवं यही नम्रता बोध आम को आस्ते आस्ते निकटतर कर आस्ते आस्ते आम बुझा जे यही जीवन सुख दुख अभिज्ञता मात्र कारण आम जीवन गोटाए जन्म तारीख मृत्यु तारीख भी सीमाबद्ध नुहे क्रमगत भाव में चेतनार जयजात्रा चली जन्म जन्मांतर विश्वास करूँ आम को बारंबार जन्म ग्रहण करा पड़ो अभिज्ञता संचय करा पड़ो प्रत्येक जीवन समग्र अभिज्ञता आम को जो उपलब्धि दिव्य उपलब्धि जो उपलब्धि पर रूपातर सम्भवपर हे से दिग्वे टिके टिके अग्रसर नहीं जाऊँ बंधु मान आम को गोटे सुंदर फर्मूला मिली किए कही आज पर्यटन पाई जदि कहीं पाइबे के जन ना महाभारत महाभारत ना ही कथा जानामि धर्मम न समय प्रवृत्ति जानामि अधर्मम न समय निवृत्ति यथा निर्देश था कर धर्म कौन जाने तो प्रवृत्ति होनी करिया अधर्म कौन जाने निवृत्त हो पारुनी हे ऋषिकेश तुम्हें मोर हृदय थी मत जहाँ निर्देश तुम से प्रथम धाड़ी और शेष धाड़ी भितर बहुत व्यवधान वर्तमान जहाँ को धर्म बोली मुझे ना प्रवृत्ति रहा मत से प्रवृत्ति को दमन करने को पड़ो से प्रवृत्ति पर निजर आत्मसत्ता को सब्यस्त करने को पड़ो जहाँ अधर्म बोली मुझे निवृत्ति स्पृहा ना मत निवृत्त होगा पड़ो से इस पर अधिकार आसो मत कहपाई तया शिकेश हृदय स्थित जहाँ निर्देशता यही जो मध्यवर्तकालीन अवस्था से साधना से अहर्निश प्रार्थना एवं अहर्निश समर्पण समर्पण अर्थ कौन समर्पण अर्थ हूँ मोर जावतीय भावना मोर जावतीय कर्म भल मंद निर्विशेष मन ताक सेंसर करने दरकार ना कारण आपण आपण को निजर व्यक्तित्व पर दायी नुहत एक महाशक्ति आप मोल्ड करी चल जन्म पर जन्म आप दायी नुहत जी दायी ताकू कहतु सब बड़े मोर यही कर्म मोर यही चिंता आसूसी मोर यही भावना आसू मोर यही समस्या आसूची मोर यही समाधान मत आसू ये सब तुमको अर्पण करपण कर चली लाइफ इज योग शब्द फ्रेज अर्थ होता ऑल लाइफ मेडिटेशनल लाइफ नुह कि जो समय तक प्रार्थना बसिकाशी कर समावेश होती समय तक नुह ऑल लाइफ इज योग जोबले आम से उपलब्धि करवा एवं ता संगे संगे गोटाए चमत्कार कथा श्री मन रखा वर्तमान भविष्य को नियंत्रित करूना भविष्य बर्तमान नियंत्रण कर फ्यूचर मोल्ड द प्रेजेंट गोटाए चिरंतन पूर्णता रूप रही कौटेले भी रही आम समस्ते आम जीवन काल भितर से ही पूर्णता को आस्ते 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 गति कर आम समस्त अभिज्ञता संचय करी आम से दिगरे भ्राम्यमान रही जी रही से पूर्णता जहाँ प्रयोजन आम अभिज्ञता से अभिज्ञता आसब ही आस बंधुगण विशेष कहला भाई मोर सामर्थ्य ना पुनर्नाम मान को बहुत शुभेच्छा ज्ञापन करें मत शुभेच्छा दिखा आमे समस्ते एक पथर जात्री समस्ते एक दिव्य जननी संतान एवं से दिव्य जननी कृपा वास्तविक अचिंतनीय अवर्णनीय एवं प्रकाश करी हबनि प्रकाश करी नहले मत अनुभव करी हबो से अनुभव शक्ति आम भर विकसित हो समस्त यही प्रार्थना एवं समस्ते निज निजर अंतर्जीवन प्रति दृष्टि दिंतु आम समस्त मानसिक चिंता भावना बुद्धि ता तले रही आम जो प्राणगत आवेग
ତା ତଳେ ରହିଛି ଯେଉଁ ଆମର ଚୈତ୍ୟ ସତ୍ତା, ତା ସମ୍ବାଦ ଆମେ ଗ୍ରହଣ କରୁନା, ତା ସମ୍ପର୍କ ଆମେ ନିର୍ବିକାରୀ ରହିଥାଉ। ଧୀରେ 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 ଆମେ ତାକୁ ଟିକେ ଦୃଷ୍ଟିପାତ କରିବା, ତା ଉପରେ ସେ ସମ୍ପର୍କରେ ଟିକେ ସଚେତନ ହେବା। ଏଇ ହେବ ଆମର ମାଆଙ୍କର କାର୍ଯ୍ୟ ସବୁଠୁ ବଡ଼ ଅବଦାନ। ସେ ମହାଯୋଗ ଡିସେଣ୍ଟ ଅଫ୍ ଦି ସୁପର ମାଇଣ୍ଡ, ଟ୍ରାନ୍ସଫର୍ମେସନ୍ ଅଫ୍ ମ୍ୟାନ୍କାଇଣ୍ଡ, ଏସବୁ ବହୁତ ବଡ଼ ବଡ଼ କଥା। ଆଉ ଶବ୍ଦ ପ୍ରୟୋଗରେ ଆମେ ସତର୍କ ରହିବା, ଗୋଟେ ବହୁତ ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ କଥା କହିବି, ଗୋଟେ ହାଲୁଆ କଥା ବିଶ୍ୱାସ କରୁଛି ମନକୁ ଆସିଲା ବର୍ତ୍ତମାନ। ନୂଆ ସ୍ୱର ଯୋଗ ଦେଇଥାଏ, ବାବାଜୀ ରାମକୃଷ୍ଣ ଦାସଙ୍କର ନାମରେ ବହୁତ ଚିଠିପତ୍ର ଆସୁଥାଏ। ବାବାଜୀ ରାମକୃଷ୍ଣ ଦାସ ଜଣେ ମହାପୁରୁଷ, ସେ ଚିଠିପତ୍ର ବହୁତ ଆସୁଥାଏ ତାଙ୍କ ନାଁରେ। ତ ମୋତେ ବାବାଜୀ କହୁଛନ୍ତି, ମନୋଜ ଆପଣ ଚିଠି ତ ଉତ୍ତର ଦିଅନ୍ତୁ, ଟିକେ ପଢ଼ି ପଢ଼ି ଦେଖନ୍ତୁ କ'ଣ ସବୁ। ଦିନ ହଠାତ୍ ଗୋଟେ ଟେଲିଗ୍ରାମ ପାଇଲି ତାଙ୍କ ନାଁରେ ଆସିଛି, ପ୍ଲିଜ୍ ଇଗ୍ନୋର ମାଇ ଆର୍ଲିଅର୍ ଲେଟର୍, କାଇଣ୍ଡଲି ପେ ଆଟେନ୍ସନ୍ ଟୁ ଦ ଲେଟର୍ ଅଫ୍ ସଚ୍ ଆଣ୍ଡ୍ ସଚ୍ ଡେଟ୍, ପରବର୍ତ୍ତୀ ଡେଟ୍ ଆଣ୍ଡ୍ ସବମିଟ୍ ଟୁ ଦ ମାଦର। ମୋର ପୂର୍ବ ଚିଠି କଥାକୁ ଭୁଲି ଯାଆନ୍ତୁ, ପର ଚିଠି କଥା, ପୂର୍ବ ଚିଠି ପର ଚିଠି ଫେରି କୁଆଡ଼ୁ ଆସିଲା ଚିଠି ଦେଖିଲି, ଦୁଇଟା ଯାକ ଚିଠି ଅଛି। ଗୋଟେ ଚିଠି ଧରନ୍ତୁ 5 ତାରିଖ January 1965 ଆଉ ଗୋଟେ ହେଉଛି 12 ତାରିଖ January ସେଇ ବର୍ଷ 1964। ପ୍ରଥମ ଚିଠି ଲେଖା ହେଇଛି, ବାବାଜୀ ମହାରାଜ, ସେ ଜଣେ ଅଧ୍ୟାପକ, ଅମୁକ ଝିଅଟିକୁ ଭାରି ଭଲ ପାଏ, ଦିବ୍ୟ ପ୍ରେମ, ମୋର ଏ ପ୍ରେମ ହେଉଛି ଦିବ୍ୟ ପ୍ରେମ, ଆପଣ ଟିକେ ମାଆଙ୍କୁ ଜଣେଇବେ ଯେମିତି ସୁରୁଖୁରୁରେ ଆମେ ମିଳନ ହେଇଯାଉ। ଦ୍ୱିତୀୟ ଚିଠି ହେଉଛି, ନା ନା ସେଇଟା ମୋର ଦିବ୍ୟ ପ୍ରେମ ନଥିଲା, ମୁଁ ବର୍ତ୍ତମାନ ଏଇ ଝିଅଟିକୁ ଭଲ ପାଉଛି, ଏଇଟା ଅସଲ ଦିବ୍ୟ ପ୍ରେମ, ମୁଁ ଭୁଲ ବୁଝିଥିଲି ସେତେବେଳେ, ଆପଣ ଏଇ ଚିଠି କ'ଣ ମାଆଙ୍କୁ ଉପସ୍ଥାପନ କରିବେ। ହାଇ ଡିଭାଇନ୍ ଲଭ୍, ଯେଉଁ ଦିବ୍ୟ ପ୍ରେମ ଦିନେ ପୃଥିବୀ ରୂପାନ୍ତରିତ କରିବ, ମୃତ୍ୟୁ ଉପରେ ପରାଜୟ ଲାଭ ବିଜୟ ଲାଭ କରିବ, ଯେଉଁ ବ୍ୟକ୍ତିଗତ ଜୀବନ ଦିବ୍ୟ ପ୍ରେମ, ସାବିତ୍ରୀଙ୍କ ଦିବ୍ୟ ପ୍ରେମ ସତ୍ୟଭାମାନଙ୍କ କପାଳରୁ ମୃତ୍ୟୁକୁ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ନିର୍ବାସିତ କରିପାରିଥିଲା, ଏବଂ ଦିନେ ଯେଉଁ ଦିବ୍ୟ ପ୍ରେମର ଅବତରଣ ଗଙ୍ଗା ଅବତରଣ ଭଳି ସାରା ମାନବ ଜାତିର ମୃତ୍ୟୁକୁ ପରାଭୂତ କରିବ, ଦୂରୀଭୂତ କରିବ, ସେଇ ଦିବ୍ୟ ପ୍ରେମ ନମୁନା ହେଉଛି ଏଇଟା। ଆମେ କେଉଁ ପ୍ରକାର ଶବ୍ଦ ସବୁ ବ୍ୟବହାର କରୁ, ଡିଭାଇନ୍ ଲଭ୍, ସୁପ୍ରାମେଣ୍ଟାଲ ଇତ୍ୟାଦି ଇତ୍ୟାଦି ଶବ୍ଦ, ସେ କଥା ଆମେ ମନେ ମନେ ଚିନ୍ତା କରିବା ଉଚିତ। ବହୁତ ଦାୟିତ୍ୱଶୀଳ ଭାବରେ ଆମେ ଶ୍ରୀଙ୍କ ସାହିତ୍ୟ ପଠନ କରିବା, ସେଥିରେ ଅଗ୍ରସର ହେବା। ଅଳମତି ବିସ୍ତୀରେ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ ଆପଣମାନଙ୍କୁ, ଧୈର୍ଯ୍ୟ ପାଇଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ନମସ୍କାର, ନମସ୍କାର।